मैं पहले अभी दे वाला 8 घंटे लगे तो ना घंटे वाला काम दे पहले आ जा एक बात खपदा है मैं तो मोबाइल तो मेरे साथ पता करना है मैं तो मोबाइल पे फोन पे देखे मगर डिस्काउंट धार की ध्यान दे हां दे ये पट के ना 4-5 पट किलो इसी रख दो दादा मैं क्या नवा बना बड़ा खड़े खड़े ना हो चले जाते परती भाई हां ठीक है का कवरी सब तुम्हारे नाम बोली है वो किया दवा पुनी पे पड़ गई सफाई का पौड़ी चाटिया वाला आज ये ले ठिकाना करे सारे तो वाले का रख दिया क्या तलवा गंढा बेकार रखे तलवा डंडे ने हम गंढा अंदरू ली वे डंडे ने
आने लगे ये नहीं लगा होगा ना बाहर चलेंगे आज नहीं ना आज मतलब ये आता थोड़ा पूरी बदल मच्छी को वाटे बना भाई फिर बता चेक करी ट्राली चेक करा
अरे खाली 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 अरे कोई तो आने वाला आगू भाई होगा कोई यार हेलो अरे ड्राइवर मैं आके तारा मार ट्रॉली जो है ना ख़तरनाक फंस चुकी है। अब इसको निकालने के लिए तरीके ढूंढ रहे हैं कि क्या करना है अब।
हमारे वीडियो एंड तक ज़रूर देखना है, स्किप नहीं करना। ये अलगाजी ट्रैक्टर, वो है छोटा फिएट 480। हमारे वीडियो स्किप नहीं करनी है, एंड तक ज़रूर देखना है। देखते हैं कि कैसे ट्राली निकालते हैं बाहर। बहुत मज़ेदार वीडियो है। ट्राली बाहर निकल आई है। हमारी वीडियो एंड तक ज़रूर देखना है, हमारी मेहनत सजाई हो जाए। एक थोड़ी सारी है ऐसे सारा ड्राइवर पास की तो हम थका दे भाई वक्त जमा लोड करे थे वापसी बोल तू ड्राइवर वाला पास कितने हमदा पे या मेरा यार हो भी बस हो क्या या सारो मारी भाई यक्कल मारन का एक 85 एक प्रूफ बना भलाई मांदा रह गए अगला ये है जी गाड़ी 480 हॉर्स पावर। इसका वजन कमेंट में ज़रूर बताना। यार